मुझे वो रास्ता मिल जाए जहाँ से मोहम्मद गुजरे हो, मैं उस रास्ते की खाक अपने चेहरे पर लगाऊंगा। काश मैं आपका चेहरा मुबारक देख सकता। अगर मैं जाऊं तो सिर्फ सफरे हज पे जाऊं, काबे की राहों की खाक हो जाऊं। काश मैं आपका मुबारक चेहरा अपने ख्वाबों में देख सकूं। यूनुस ने अपनी जबान में आपकी नात लिखी, सारे दिलों में आपका प्यार है। या मोहम्मद मेरी जान हो पे, या मोहम्मद मेरी जान हो पे कुर्बान।